21 अगस्त 1986 कैमरून वेस्ट अफ्रीका। रात के तकरीबन 9 बजे एक झील के करीब गांव में कुछ लोग सो रहे, लेकिन सुबह जब रेस्क्यू वर्कर्स वहां पहुंचे तो कोई जिंदा नहीं, ना इंसान, ना जानवर और ना ही परिंदे। कोई आग नहीं लगी थी, ना ही कोई अर्थक्वेक आया था और ना ही कोई तूफान। तो फिर आखिर एक ही रात में कैसे 1740 लोग हलाक हो गए। वन ऑफ द डेडलीस्ट एंड स्ट्रेंजेस्ट डिजास्टर इन 20th सेंचुरी। कहानी है लेक न्योस की। लेक न्योस कैमरून के वेस्ट प्रोविंस में है। ये एक क्रेटर लेक है, यानी एक वोल्केनो के मुंह पर बनी हुई एक झील, और ये दिखने में कुछ इस तरह से दिखती है। इसका रकबा 1.58 स्क्वायर किलोमीटर और इसकी गहराई तकरीबन 208 मीटर है। अगरचे वोल्केनो अब एक्टिव नहीं है, लेकिन ज़मीन की गहराई में मौजूद इसका एक मैग्मा चैम्बर मौजूद है। ये मैग्मा चैम्बर मुसलसल एक गैस कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता रहता है, और ये कार्बन डाइऑक्साइड झील की तह में जमा होती रहती है। अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि ये गैस बाहर क्यों नहीं निकलती, क्योंकि लेक न्योस एक ख़ास किस्म की झील है। साइंस में इसे मैरोमैक्टिक लेक कहते हैं, यानी एक ऐसी झील जिसमें पानी की लेयर्स आपस में नहीं मिलती, यानी ऊपर का पानी ऊपर और नीचे का पानी नीचे ही रहता है। क्योंकि नीचे का पानी ठंडा और भारी होने की वजह से झील की तह में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर नहीं निकलने देता। इसकी मिसाल बिल्कुल इस तरह है कि जैसे आप एक कार्बोनेटेड ड्रिंक को एक बोतल में कैद कर लेते हैं। जब तक बोतल का ढक्कन बंद रहेगा, गैस उसमें कैद रहेगी। जैसे ही बोतल का ढक्कन खुला, गैस बाहर। नीचे का ठंडा और भारी पानी बिल्कुल उस बोतल के ढक्कन की तरह काम कर रहा था, और उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को एक प्रेशर के ज़रिए नीचे रोके हुए था। लेक न्योस पिछले हज़ारों सालों से ये काम कर रही थी, और वो भी बिल्कुल खामोशी से। उस रात 21 अगस्त 1986 को रात के तकरीबन 9 बजे एक छोटा सा लैंडस्लाइड या हैवी रेन या फिर ऊपर की तह के टेम्परेचर में तब्दीली की वजह से वाटर लेयर का बैलेंस टूट गया, और फिर जब नीचे का पानी ऊपर आया तो तकरीबन 1.6 क्यूबिक किलोमीटर कार्बन डाइऑक्साइड एक धमाके की सूरत में बाहर निकली। इस गैस के हुजूम का अंदाज़ा आप इस तरह लगा सकते हैं कि इस गैस से तकरीबन आप 6,40,000 स्टैंडर्ड ओलंपिक साइज स्विमिंग पूल भर सकते हैं। पानी तकरीबन 80 मीटर तक ऊंचा उछला, यानी एक 8 मंजिला इमारत जितना ऊंचा, और फिर एक सफ़ेद बादल फैलने लगा। कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि हवा से तकरीबन 1.5 गुना भारी होती है, जिसकी वजह से वो बादल ऊपर नहीं गया बल्कि ज़मीन पर ही तैरने लगा। तकरीबन 50 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से ये गैस 25 किलोमीटर के दायरे में फैल गई, और इसके रास्ते में आने वाली हर चीज़ को बेहोश होने में चंद सेकंड और मरने में शायद चंद मिनट लगे होंगे, क्योंकि जहाँ जहाँ कार्बन डाइऑक्साइड फैलती गई वहाँ से ऑक्सीजन ख़त्म होने लगी। कोई दर्द नहीं, कोई आवाज़ नहीं, बस सांस का रुक जाना। उस रात 1740 लोग हमेशा के लिए सो गए। सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले गांव न्योस, काम और चा, जिसमें से सिर्फ न्योस से ही तकरीबन 1200 से ज़्यादा लोग मारे गए। झील के आसपास रहने वाले सब लोगों का ज़रिया माश झील के करीब मौजूद उनकी ज़रख़ेज़ ज़मीन और वही मवेशी थे। ज़िंदा बचने वालों में ज़्यादातर लोग ऊंचे मकामात पर थे, जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस नहीं पहुंच सकी। इस तस्वीर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस लेक की नॉर्थ साइड पर रहने वाले लोग सबसे ज़्यादा मुतासर हुए। ज़िंदा बच जाने वालों की स्किन पर जलन के निशान थे। कार्बन डाइऑक्साइड फैलने के बाद कई लोग तो कई घंटों तक तकरीबन बेहोश रहे। औरतों ने बताया कि वो सोए हुए थे, लेकिन जब वो जागी तो उनके बच्चे और उनके शोहर सब कुछ मर चुका था। इस वाक़े के बाद दुनिया भर के साइंसदान कैमरून पहुंचे, और उन्होंने कन्फर्म किया ये एक लेमनिक इरप्शन है, यानी कि झील की तह में जमा गैस का अचानक बाहर आ जाना। ये अब तक दुनिया में सिर्फ 2 ही बार पेश आया है, और हैरत अंगेज़ तौर पर पहली बार भी कैमरून के इसी रीजन में लेक न्योस से तकरीबन 210 किलोमीटर दूर एक लेक मोनोन में 1984 में पेश आया था, जिसमें तकरीबन 37 लोग हलाक हुए थे। और दूसरी बार 1986 में ठीक 2 साल के बाद लेक न्योस में पेश आया। साइंसदानों के मुताबिक तकरीबन 300 मिलियन क्यूबिक मीटर कार्बन डाइऑक्साइड 1986 तक इस झील में जमा हो चुकी थी।
جس میں سے تقریباً 80% صرف ایک ہی رات میں نکل گئی۔ 2001 میں فرینچ اور کیمرونین سائنسدانوں نے مل کر ڈی گیسنگ پائپ لگائے، یعنی کہ پائپ کے ذریعے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کو آہستہ آہستہ باہر نکالتے رہنا۔ یہ پروسیس دکھنے میں کچھ اس طرح دکھتا ہے، لیکن ایکسپرٹ کا ماننا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ ابھی بھی جھیل کی تہہ میں جمع ہو رہی ہے اور جھیل میں لگائے گئے پائپس کافی نہیں ہیں، یعنی کہ خطرہ ابھی بھی موجود ہے۔ حالانکہ اس کے بعد 2011 میں بھی ان دونوں لیکس میں، لیک نیوس اور لیک مونون میں، حکومت نے کچھ ایکسٹرا پائپس لگوائے ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں ایک اور جھیل بھی موجود ہے جو سائنسدانوں کے لیے اس سے بھی بڑی تشویش کا باعث بنی ہوئی ہے؟ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 20 لاکھ سے 50 لاکھ لوگوں کی زندگی اس ٹائم رسک پر ہے، بلکہ کچھ انٹرنیشنل میڈیا نے تو اسے ایک ٹکنگ ٹائم بم کا نام دے دیا ہے۔ اس جھیل کا نام ہے لیک کیو۔ ماہرین کے مطابق اس جھیل کی گہرائیوں میں بڑی مقدار میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور میتھین گیس جمع ہو رہی ہے۔ اگر کسی قدرتی واقعے یا بڑے زمینی جھٹکے کی وجہ سے یہ گیس خارج ہو گئی تو اس کے اثرات تباہ کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ 1986 کے بعد لیک نیوس کے قریب کے گاؤں خالی کرا لیے گئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ لوگ واپس آنے لگے کیونکہ لیک کے پاس موجود زرخیز زمین ان کا روزگار کا ذریعہ ہے۔ آج بھی ہزاروں لوگ اس جھیل کے قریب رہتے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ارلی وارننگ سسٹم مکمل طور پر انسٹال نہیں ہوا۔ اگرچہ سائنٹسٹ بار بار گورنمنٹ کو وارن کر رہے ہیں، لیکن وسائل کی کمی کی وجہ سے یہ مسئلہ ابھی تک مکمل طور پر سالو نہ ہو سکا۔ لیک نیوس آج بھی خاموش ہے، وہی نیلا پانی، وہی ہرے پہاڑ، لیکن اس کی تہہ میں وہ خطرہ آج بھی موجود ہے۔ ایک رات، ایک خاموش جھیل، 1746 لوگ اور 3500 سے زیادہ جانور۔ 1986 میں لیک نیوس نے دنیا کو بتایا کہ فطرت کے سامنے انسان کتنا بے بس ہے۔